हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बाउंकेस। दोस्तों यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज़ करते हैं वीवो का फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी कॉल साउंड प्रॉब्लम है, आप जिससे बात करें उसकी आवाज़ आपके फ़ोन में नहीं आ रही है या आपकी आवाज़ उनके फ़ोन में नहीं जा रही, कोई भी कॉल साउंड प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम को 1 मिनट के अंदर दोस्तों सही कर सकते हो। आपको क्या करना होगा, चलिए आपको दिखा रहे हैं। वीडियो यूजफुल लगे तो आप ज़रूर लाइक करिएगा। ये जो दोस्तों आपका फ़ोन डायलर है जिससे आप कॉल करते हो, इस फ़ोन डायलर को आप दबाए रखिए। जब आप इस फ़ोन डायलर को होम स्क्रीन पे दबाए रखते हैं तो ऐप इन्फो का ऑप्शन शो होता है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे बीच में एक ऑप्शन मिल जाता है स्टोरेज एंड केस नाम से, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लेफ्ट साइड ऊपर आपको क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा, राइट साइड डिलीट पे क्लिक कर दीजिएगा। बस इससे दोस्तों कुछ डिलीट नहीं होगा, आपको टेंशन नहीं लेना, बस इतना काम आपको करना है। कार साउंड की सारी प्रॉब्लम दोस्तों इस तरीके से आपकी सॉल्व हो जाएगी।